दिसंबर 2022 उज्बेकिस्तान के एक छोटे से शहर में एक माँ बेहाल है। उसके 3 साल के बेटे को पिछले 3 दिनों से खांसी है। बिल्कुल नॉर्मल सी बात है ना। सर्दियों में बच्चों को खांसी जुकाम होना आम बात है। माँ ने क्या किया, बिल्कुल वही जो ऐसे हालात में कोई भी पेरेंट करता। मेडिकल स्टोर गई और एक कप सिरप खरीद लाई, एब्रोनॉल सिरप। पैकेजिंग अच्छी थी, एक्सपायरिंग डेट भी ठीक थी। उसने बच्चे को प्रिस्क्राइब डोज दी और सोच लिया कि कल तक ठीक हो जाएगा। लेकिन अगले 72 घंटे उस माँ के लिए सबसे डरावने साबित हुए। पहले दिन बच्चे को उल्टियां होने लगी, दूसरे दिन तेज बुखार आ गया, बच्चा बेहद कमजोर हो गया, तीसरे दिन हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ गया। डॉक्टर्स ने हर पॉसिबल ट्रीटमेंट ट्राई किया और चौथे दिन उस छोटे से बच्चे ने आईसीयू में अपनी आखिरी सांस ली। उसी हफ्ते उज्बेकिस्तान के अलग अलग शहरों में 5 और सिमिलर केसेस सामने आए। सभी बच्चे, सभी की उम्र 6 महीने से 5 साल के बीच, और सबके सिम्टम्स एग्जैक्टली सेम। उल्टी, बुखार, सांस लेने में प्रॉब्लम और फिर किडनी फेलियर। डॉक्टर्स पूरी तरह से हैरान थे। ये कौन सी बीमारी थी जो इतनी तेजी से फैल रही थी? कोई नया वायरस, कोई एपिडेमिक? जनवरी 2023 तक आते आते मरने वाले बच्चों की संख्या 18 तक पहुंच गई। 18 मासूम बच्चे जिंदगी का कोई सुख देखने से पहले ही चल बसे। 18 परिवार तबाह हो गए। हेल्थ अथॉरिटीज ने इमरजेंसी इन्वेस्टिगेशन शुरू की। हर बच्चे की मेडिकल हिस्ट्री को डिटेल में स्टडी किया गया और फिर मिला एक कॉमन फैक्टर। सभी 18 बच्चों को या तो एब्रोनॉल सिरप या डॉक-1 मैक्स सिरप दिया गया था। जनवरी 2023 में WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी लैब रिपोर्ट जारी की और इस रिपोर्ट ने पूरी दुनिया को हिला दिया। उन दोनों सिरप्स में डाइथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की बहुत ज्यादा मात्रा पाई गई। अब आप पूछेंगे ये चीजें हैं क्या? ये केमिकल्स इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट्स हैं। इनका असर एंटी फ्रीज बनाने में होता है, वो लिक्विड जो गाड़ियों के रेडिएटर में डाला जाता है ताकि इंजन ठंडा रहे। कल्पना कीजिए, जो केमिकल गाड़ियों में यूज होता है वही छोटे छोटे बच्चों की दवाइयों में मिला हुआ था। ये केमिकल्स इंसानों के लिए बेहद जहरीले होते हैं। जब ये शरीर में जाते हैं तो सबसे पहले किडनीज पर अटैक करते हैं, फिर धीरे धीरे लीवर डैमेज होता है, फिर नर्वस सिस्टम अफेक्ट होता है और फाइनली पूरे शरीर के ऑर्गन्स फेल होने लगते हैं। बच्चों के लिए तो ये और भी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि उनकी बॉडी अभी डेवलप हो रही होती है। डॉक्टर्स ने बताया कि जब तक बच्चे हॉस्पिटल पहुंचते थे तब तक उनकी किडनीज 70 से 80% तक डैमेज हो चुकी होती थी। WHO ने जब इन्वेस्टिगेशन की तो जो सामने आया वो और भी चौंकाने वाला था। दोनों कप सिरप भारत से एक्सपोर्ट किए गए थे। जी हाँ, हमारे भारत से। उत्तर प्रदेश के नोएडा में मौजूद एक कंपनी ने इन्हें मैन्युफैक्चर किया था। नाम था मैरियन बायोटेक प्राइवेट लिमिटेड और इन दवाइयों को उज्बेकिस्तान में डिस्ट्रीब्यूट किया कुरामैक्स मेडिकल नाम की एक लोकल कंपनी ने। भारत, जिसे फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है, जो पूरी दुनिया में मेडिसिन एक्सपोर्ट करता है, उसी देश की एक कंपनी से गई ये जहरीली दवाइयां। उज्बेकिस्तान की सरकार ने तुरंत एक्शन लिया। जनवरी 2023 में कुरामैक्स मेडिकल का लाइसेंस कैंसिल कर दिया। उनके द्वारा इंपोर्ट किए जा रहे सभी ड्रग्स को बैन कर दिया। मार्केट में जो भी स्टॉक था उसे तुरंत रिकॉल किया गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। 18 बच्चे मौत का निवाला बन चुके थे। लेकिन उज्बेकिस्तान अकेला ऐसा देश नहीं था जहां ये हुआ। असल में ये तो एक ग्लोबल ट्रेजेडी की शुरुआत भर थी। उसी वक्त हजारों किलोमीटर दूर अफ्रीका के एक छोटे से देश गैम्बिया में कुछ और भयानक हो रहा था। वहां तो मौतों की संख्या 70 से भी ज्यादा थी और वहां भी वजह थे कंटेमिनेटेड कप सिरप्स, और वहां भी एक भारतीय फार्मास्यूटिकल कंपनी का नाम था। अक्टूबर 2022 में गाम्बिया में शुरू हुआ कुछ ऐसा सिलसिला जिसने पूरे देश को हिला दिया। बच्चे मरने लगे और सिर्फ 1-2 नहीं, हर रोज नए केसेस। देखते ही देखते 70 बच्चे मौत की आगोश में चले गए। गाम्बिया जैसे छोटे से देश में इतनी सारी चाइल्ड डेथ्स, ये नेशनल इमरजेंसी थी। और सबसे डरावनी बात, सभी बच्चों के सिम्टम्स एग्जैक्टली सेम थे। सीवियर वॉमिटिंग, डायरिया, हाई फीवर, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स, एक्यूट किडनी फेलियर और फिर धीरे धीरे पूरे बॉडी का शटडाउन। डॉक्टर्स पूरी तरह हेल्पलेस थे। कोई ट्रीटमेंट काम नहीं कर रहा था। एंटीबायोटिक्स फेल, IV फ्लूइड्स फेल, वेंटिलेटर्स पर रखने के बावजूद बच्चे बचाए नहीं जा सके। जरा सोचिए, एक छोटे से देश में 70+ बच्चों की मौत। पूरे गाम्बिया में मातम छा गया। गाम्बिया की गवर्नमेंट पूरी तरह से पैनिक मोड में थी। WHO की इमरजेंसी मेडिकल टीम पहुंची। उन्होंने हर केस की डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन शुरू की। हर बच्चे की मेडिकल हिस्ट्री, उनका खान पान, एनवायरनमेंट, सब कुछ चेक किया गया और फिर वही पैटर्न फिर से दिख गया जो उज्बेकिस्तान में दिखा था। सभी बच्चों को कुछ स्पेसिफिक कफ सिरप्स दिए गए थे। नॉर्मल फीवर, कोल्ड की शिकायत पर पेरेंट्स ने लोकल मेडिकल स्टोर से ये दवाएं खरीद ली थी। WHO ने तुरंत उन सिरप्स के सैंपल्स कलेक्ट किए और टेस्टिंग के लिए भेजे। इस बार
4 कप सिरप्स के नाम थे। प्रोमिथाज़ाइन ओरल सॉल्यूशन, कॉफेक्सिमिलीन बेबी कफ सिरप, मकॉफ बेबी कफ सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप। और इन सब में वही जहरीले केमिकल्स पाए गए, डायथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल, बहुत ज्यादा मात्रा में। इस चारों प्रोडक्ट्स भी भारत की एक कंपनी ने मैन्युफैक्चर किए थे। इस बार कंपनी का नाम था मेडेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, जो हरियाणा के सोनीपत में है। 2 अलग अलग देश, 2 अलग अलग भारतीय कंपनीज, लेकिन स्टोरी सेम। गाम्बिया की सरकार ने इमीडिएट एक्शन लिया, चारों प्रोडक्ट्स को तुरंत बैन कर दिया। पूरे देश में अनाउंसमेंट की गई, कोई भी इन मेडिसिन का यूज ना करे। जिनके पास ये दवाइयां हैं वो तुरंत डिस्पोज करे। इन्हें सभी मेडिकल स्टोर से रिकॉल किया गया। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। 2023 में कैमरून में भी कंटेमिनेटेड कप सिरप से बच्चों की मौतें होने लगी और इस बार तीसरी भारतीय कंपनी का नाम आया, रायमन लैब्स, जो मध्य प्रदेश में मौजूद है। कैमरून में भले ही डेथ्स की संख्या गाम्बिया जितनी नहीं थी, लेकिन फिर भी कई बच्चों की जानें गई। उसके बाद WHO ने पूरी दुनिया में मेडिकल अलर्ट जारी कर दिया। उन्होंने सभी देशों से कहा कि इन भारतीय कंपनीज के प्रोडक्ट्स को तुरंत चेक करें, जो भी कंटेमिनेटेड बैचेस हैं उन्हें तुरंत बैन करें और पब्लिक को अवेयर करें। भारत की रेपुटेशन को गहरा धक्का लगा। इंटरनेशनल मीडिया में हेडलाइंस थी, इंडियन मेडिसिन किल चिल्ड्रन इन अफ्रीका, मेड इन इंडिया, मेड टू किल। लेकिन असली सवाल कुछ और ही थे। ये कंपनीज इतनी लो क्वालिटी की कंटेमिनेटेड दवाइयां बना कैसे रही थी? इंडस्ट्रियल केमिकल्स मेडिसिन में कैसे मिल गए? सभी क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम्स कहां थे और इनको एक्सपोर्ट करने की परमिशन कैसे मिल रही थी? भारत सरकार ने क्या किया इन कंपनीज के खिलाफ? क्या सख्त कार्रवाई हुई? क्या जिम्मेदार लोगों को सजा मिली? इन सवालों के जवाब से पहले आपको ये भी याद दिलाते चले कि मौत का ये तांडव सिर्फ विदेशी धरती पर नहीं हुआ है, हमारे अपने देश में भी, हमारे अपने बच्चों के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। हालिया घटना को ही ले लीजिए। जुलाई अगस्त 2025 में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में कम से कम 22 बच्चों की मौत हो गई। ये सभी मौतें एक जहरीली खांसी की दवा कोल्ड ड्रिप सिरप पीने से हुई हैं। ये सिरप तमिलनाडु की कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स ने बनाया था। इस केस में एक डॉक्टर की गिरफ्तारी भी हुई। डॉक्टर प्रवीण सोनी को हर सिरप के प्रिस्क्रिप्शन पर 10% कमीशन मिलता था, यानी जितना ज्यादा वो ये सिरप बच्चों को लिखते उतना ज्यादा पैसा उन्हें मिलता। डॉक्टर सोनी बच्चों को ये दवा देते रहे, जबकि उन्हें पता था कि इससे बच्चों को पेशाब रुकना और किडनी फेल होना जैसी गंभीर समस्याएं हो रही हैं। पुलिस जांच में यह भी पता चला कि डॉक्टर सोनी के क्लिनिक के बगल में जो मेडिकल स्टोर है वो उनके रिश्तेदारों का है और कोल्ड ड्रिप सिरप का स्टॉकिस्ट भी उनके ही परिवार का एक सदस्य था। यानी डॉक्टर, दुकान और दवा कंपनी सब एक नेटवर्क से जुड़े हुए थे। श्रेसन फार्मास्यूटिकल्स की फैक्ट्री चेन्नई बेंगलुरु हाईवे के पास एक छोटे से इलाके सुगोवचत्रम में है। जब पत्रकार वहां पहुंचे तो फैक्ट्री एक टूटी फूटी धूल भरी इमारत निकली, किसी छोटी दुकान जैसी, न कि एक दवा बनाने वाली कंपनी जैसी। पास के लोगों ने बताया कि वहां हर दिन महिलाएं हरे यूनिफॉर्म में आती, शाम तक काम करती और चली जाती। फैक्ट्री के अंदर और पीछे जली हुई सिरप की बोतलें, आधे जले लेबल और ब्लू बैरल्स में लिक्विड ग्लूकोज पड़े हुए मिले। साफ पता चल रहा था कि कंपनी ने सबूत मिटाने की कोशिश की थी। और सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि इस मामले में कफ सिरप बनाने वाली कंपनी को क्लीन चिट मिल गई और दवाई लिखने वाले डॉक्टर पर मुकदमा चल रहा है। अब सोचिए, जब इंटरनेशनल लेवल पर भारतीय मेडिसिन को स्क्रूटिनाइज किया गया था तो हमारे यहाँ ऐसी कोताही क्यों? क्या हमारा ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम इतना कमजोर है? क्या हमारे फार्मास्यूटिकल कंपनीज के खिलाफ हमने कानून सख्त बनाए थे? क्या पेनल्टीज बढ़ाई? क्या क्वालिटी कंट्रोल को और मजबूत किया? जी नहीं, नन ऑफ द अबव, एब्सोल्यूट नो। अगस्त 2023 भारत की संसद में एक बिल पेश हुआ। नाम था जन विश्वास अमेंडमेंट ऑफ प्रोविजंस बिल 2023। नाम बढ़िया है ना, जन विश्वास यानी पब्लिक ट्रस्ट। लेकिन जो इस बिल में था वो पब्लिक ट्रस्ट के बिल्कुल खिलाफ था। सरकार ने कहा, हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को इंप्रूव करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि कंपनीज को अननेसेसरी हैरेसमेंट ना हो। माइनर ऑफेंसेस के लिए क्रिमिनल पेनल्टीज हटाई जाए। सुनने में तो रीजनेबल लगता है। बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट चाहिए, छोटी गलती के लिए कंपनी ओनर्स को जेल नहीं भेजना चाहिए। लेकिन साहिबान, डेविल इज इन द डिटेल्स। जब आप इस बिल को गौर से पढ़ते हैं तब असली पिक्चर सामने आती है। जन विश्वास बिल ने कई माइनर ऑफेंसेस को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, यानी जो चीजें पहले क्रिमिनल ऑफेंस मानी जाती थी, यानी जिनमें जेल हो सकती थी, अब वो सिर्फ सिविल ऑफेंस बन गई, यानी सिर्फ फाइन लगेगा। सरकार ने आर्ग्यू किया, अगर कोई कंपनी जेन्युइनली गलती से लो क्वालिटी ड्रग बना दे तो उसे जेल नहीं भेजना चाहिए। फाइन लगाइए, वार्निंग दीजिए, बट क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन थोड़ी ज्यादती है। हमारे भारत महान में ही ये मुमकिन था कि दर्जनों बच्चों की मौत को
माइनर ऑफेंस मान लिया जाए। जन विश्वास बिल में सबसे कंट्रोवर्शियल अमेंडमेंट था ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के सेक्शन 27D में। सेक्शन 27D क्या है? ये वो सेक्शन है जो सब स्टैंडर्ड ड्रग्स बनाने वालों को सजा देता है। पहले क्या था, अगर किसी कंपनी का ड्रग लैब टेस्ट में फेल हो जाता था तो कंपनी के जिम्मेदार लोगों को 1 से 2 साल तक की जेल हो सकती थी, साथ ही हेवी फाइन भी लगता था। ये एक क्रिमिनल ऑफेंस था। 1-2 साल की जेल का डर एक बहुत बड़ा डिटरेंट था। कंपनी सोचती थी प्रॉपर क्वालिटी मेंटेन करनी पड़ेगी वरना जेल हो जाएगी। अगस्त 2023 के अमेंडमेंट के बाद पहली बार के ऑफेंस के लिए जेल खत्म, अब सिर्फ फाइन लगेगा, और वो भी बहुत ज्यादा नहीं। सबसे इंटरेस्टिंग बात, अब आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का ऑप्शन आ गया है। ये समझिए कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट क्यों प्रॉब्लमेटिक है। मान लीजिए एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ने सब स्टैंडर्ड ड्रग बना दिया, लैब टेस्ट में फेल हो गया। पहले क्या होता, केस कोर्ट में जाता, क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन होता, मीडिया कवरेज होती, पब्लिक स्क्रूटनी होती, जेल की संभावना होती। और अब क्या होगा, कंपनी और गवर्नमेंट अथॉरिटीज आपस में बैठकर सेटल कर सकते हैं। कुछ फाइन दे दो, कुछ अश्योरेंस दे दो, मामला खत्म। कोई कोर्ट नहीं, कोई पब्लिक स्क्रूटनी नहीं। और सबसे बड़ा खतरा, करप्शन का स्कोप। कंपनीज कह सकती हैं कि चलो अंडर द टेबल इतना पैसा ले लो और मामला खत्म कर दो। जहां आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का ऑप्शन होता है तो ट्रांसपेरेंसी खत्म हो जाती है, अकाउंटेबिलिटी खत्म हो जाती है। सब स्टैंडर्ड ड्रग्स को बनाने वालों के लिए सजा कम करना ये पब्लिक हेल्थ के साथ खिलवाड़ है। जब पेनल्टीज इतनी हल्की होंगी तो कंपनीज और भी ज्यादा लापरवाह हो जाएंगी। कई डॉक्टर्स, हेल्थ एक्सपर्ट्स और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस ने इसका विरोध किया। ऑल इंडिया ड्रग एक्शन नेटवर्क ने स्टेटमेंट जारी किया, मेडिकल एसोसिएशंस ने कंसर्न्स रेज किए, ऑपोजिशन पार्टीज ने पार्लियामेंट में प्रोटेस्ट किया, लेकिन सब बेकार। बिल पास हो गया, सरकार ने अपना पक्ष रखा। हम जेन्युइन बिजनेसेस को प्रमोट करना चाहते हैं। छोटी छोटी टेक्निकल वायोलेशंस के लिए कंपनीज को जेल नहीं भेजना चाहिए। इंडिया को फार्मास्यूटिकल हब बनाना है तो बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट चाहिए। हम पब्लिक हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे। सीरियस ऑफेंसेस के लिए अभी भी स्ट्रिक्ट पेनल्टीज हैं, लेकिन अनइंटेंशनल मिस्टेक्स के लिए थोड़ा लीनिएंट अप्रोच होना चाहिए। यहाँ फंडामेंटल क्वेश्चन ये है, क्या बिजनेस फ्रेंडली और पब्लिक हेल्थ प्रोटेक्शन दोनों को बैलेंस किया जा सकता है? जब इंडस्ट्रियल केमिकल्स मेडिसिन में मिल जाएं और बच्चे मर जाएं, क्या ये माइनर ऑफेंस है? क्या ये अनइंटेंशनल मिस्टेक है? नहीं ना, ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। ये तो कल्पेबल होमिसाइड की, मर्डर की कैटेगरी में आना चाहिए। बेसिक लॉजिक ये कहता है कि जब सजा कम होगी तो क्राइम बढ़ेगा, लेकिन सरकार को शायद कुछ और ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा था। शायद ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रैंकिंग, शायद फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट्स का टारगेट, शायद कुछ और। अब तक हमने देखा कि क्या हुआ, अब समय है समझने का क्यों हुआ। मैरियन बायोटेक, मेड इन फार्मास्यूटिकल्स, रायमन लैब्स, क्या ये सिर्फ 3 बैड एप्पल्स थे या फिर पूरी बास्केट में ही कुछ गड़बड़ है? आइए भारतीय फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की असली प्रॉब्लम्स को समझते हैं। और विश्वास कीजिए, ये प्रॉब्लम्स सिर्फ सरफेस लेवल नहीं है, ये बहुत गहरी है। एक फैक्ट बताता हूं, भारत में लगभग 10,500 प्लस लाइसेंस फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है और CDSCO के पास कितने ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं? सिर्फ कुछ 100। करिए कैलकुलेशन, एक इंस्पेक्टर को कितनी कंपनीज इंस्पेक्ट करनी होंगी? अगर हर इंस्पेक्टर को 50 कंपनीज भी दे दो तो हर कंपनी को साल में कितनी बार इंस्पेक्ट किया जा सकेगा? एक बार या उससे भी कम। रियलिटी यह है कि ज्यादातर स्मॉल और मीडियम यूनिट्स का सालों साल प्रॉपर इंस्पेक्शन होता ही नहीं, और जब होता भी है तो मोस्टली रूटीन और सुपरफिशियल होता है। चेकलिस्ट पूरी की, सिग्नेचर्स ले लिए, हो गया इंस्पेक्शन। इसके अलावा एक और बड़ी प्रॉब्लम स्टेट और सेंट्रल दोनों लेवल्स पर अथॉरिटीज हैं। कभी कभी कंफ्यूजन होता है किसका ज्यूरिसडिक्शन क्या है, कोऑर्डिनेशन की कमी होती है, एक अथॉरिटी को पता नहीं होता कि दूसरी क्या कर रही है। जब मैरियन बायोटेक और मेड इन फार्मास्यूटिकल्स की यूनिट्स इंस्पेक्ट किए गए तो क्या मिला? प्रॉपर क्वालिटी कंट्रोल लैब्स ही नहीं थी, और अगर थी भी तो वो सिर्फ शो पीस थी। एक्चुअली काम नहीं हो रहा था। एक फार्मास्यूटिकल कंपनी में मल्टीपल स्टेजेस पर टेस्टिंग होनी चाहिए। रॉ मटेरियल्स की टेस्टिंग, इन प्रोसेस टेस्टिंग, फाइनल प्रोडक्ट टेस्टिंग, स्टेबिलिटी टेस्टिंग, कंटैमिनेशन टेस्टिंग। लेकिन कई छोटी कंपनीज में ये सब प्रॉपरली नहीं होता। कुछ तो सिर्फ पेपर वर्क करती हैं, रिपोर्ट्स बना देते हैं बिना एक्चुअल टेस्टिंग के। सिग्नेचर्स करा लो, फाइल में रख लो, डन। क्यों? क्योंकि प्रॉपर टेस्टिंग इक्विपमेंट बहुत महंगे होते हैं, ट्रेन टेक्नीशियंस भी चाहिए होते हैं, टाइम लगता है, पैसा लगता है। छोटी कंपनीज के पास वो रिसोर्सेस नहीं होते तो वो शॉर्टकट्स लेती हैं, कॉस्ट कटिंग करती हैं, और रिजल्ट कंटैमिनेटेड मेडिसिन्स। मैरियन बायोटेक के केस में जो सबसे शॉकिंग था वो था रॉ मटेरियल्स का सोर्स।
कंपनी ने जो डायथिलीन ग्लाइकोल यूज किया वो किसी अनऑथराइज्ड अनलाइसेंस सप्लायर से आया था। भारत में फार्मास्यूटिकल रॉ मटेरियल्स का एक बहुत बड़ा और मोस्टली अनरेगुलेटेड मार्केट है। कई सप्लायर्स अनलाइसेंस्ड हैं, कुछ सिर्फ शेल कंपनीज हैं, यानी सिर्फ कागजों पर एग्जिस्ट करती हैं। फेक एड्रेसेस, फेक लाइसेंसेस, कोई प्रॉपर वेरिफिकेशन नहीं। और फार्मास्यूटिकल कंपनीज खासकर छोटी वाली कॉस्ट बचाने के लिए सस्ते सप्लायर से खरीदती है। वो ये नहीं देखती सप्लायर लाइसेंस्ड है या नहीं, मटेरियल की क्वालिटी क्या है, सर्टिफिकेट्स ऑथेंटिक है या नहीं। इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल्स फार्मास्यूटिकल ग्रेड से 40-50% सस्ते होते हैं। तो अनएथिकल सप्लायर्स क्या करते हैं, इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल्स को फार्मास्यूटिकल कंपनीज को बेच देते हैं और कंपनीज आंखें मूंद लेती है। क्यों? क्योंकि कॉस्ट सेविंग्स। एक इंटरेस्टिंग पैटर्न नोटिस किया, मेड इन फार्मास्यूटिकल्स और मैरिन बायोटेक की कंटेमिनेटेड दवाइयां सब एक्सपोर्ट के लिए थी, इंडियन मार्केट में नहीं बेचेगी। क्यों ऐसा? क्योंकि कंपनीज को लगता है चलो एक्सपोर्ट प्रोडक्ट में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज चल जाएगा, स्पेशली अफ्रीकन या सेंट्रल एशियन कंट्रीज में जहां रेगुलेटरी सिस्टम्स और भी कमजोर हैं। ये एक बेहद अनएथिकल और रेसिस्ट मेंटालिटी है। इंडियन कस्टमर्स के लिए तो अच्छी क्वालिटी मेंटेन करेंगे, लेकिन अफ्रीकन कस्टमर्स उनके लिए थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन दवा तो दवा है, चाहे इंडिया में बिके या गाम्बिया में। एक बच्चे की जान की वैल्यू तो सेम होनी चाहिए ना। लेकिन कुछ कंपनीज के लिए प्रॉफिट जिंदगियों से बढ़कर है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री अल्टीमेटली एक बिजनेस है और बिजनेस का मकसद प्रॉफिट कमाना होता है। लेकिन जब प्रॉफिट के लिए सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज होने लगे, असली प्रॉब्लम तब शुरू होती है। कई फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज खासकर छोटी और मध्यम साइज की बहुत टाइट मार्जिन पर काम करती है। कंपटीशन बहुत ज्यादा है, जेनेरिक मेडिसिन के प्राइसेस बहुत कम है और प्रॉफिट मार्जिन सिर्फ 5 से 10%। ऐसे में कंपनीज क्या करती हैं? हर जगह कॉस्ट कटिंग, सस्ते रॉ मटेरियल्स, कम ट्रेंड स्टाफ, मिनिमल क्वालिटी कंट्रोल, आउटडेटेड इक्विपमेंट, यही सब कुछ। और जब आप हर स्टेज पर कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो फाइनल प्रोडक्ट कैसा होगा? सब स्टैंडर्ड या कंटेमिनेटेड। ऊपर से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में करप्शन बहुत गहरा है। ड्रग इंस्पेक्टर को मैनेज किया जा सकता है, लाइसेंसेस खरीदे जा सकते हैं, टेस्ट रिपोर्ट्स बनाए जा सकते हैं, अप्रूवल्स फास्ट ट्रैक किए जा सकते हैं। कई छोटी फार्मास्यूटिकल्स यूनिट्स बिना प्रॉपर फैसिलिटीज के ऑपरेट करती हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने सही लोगों को सही तरीके से हैंडल किया है। और ये नेक्सस सिर्फ लोकल लेवल तक सीमित नहीं है। पॉलिटिकल कनेक्शंस होते हैं, ब्यूरोक्रेटिक लॉबिंग होती है, हाई लेवल एडजस्टमेंट्स होते हैं। इसीलिए जब स्कैंडल्स होते हैं इमीडिएट एक्शन तो जरूर होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। केसेस ड्रैग होते रहते हैं सालों साल। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम यह भी है कि कॉमन पब्लिक में अवेयरनेस बहुत कम है। हम दवाइयां खरीदते समय क्या देखते हैं? ब्रांड नेम, प्राइस, एक्सपायरी डेट। लेकिन क्या हम ये चेक करते हैं मेडिसिन किस कंपनी ने बनाई, उस कंपनी की रेपुटेशन क्या है, क्या उसके अगेंस्ट कंप्लेंट्स है, मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, बैच नंबर क्या है? नहीं ना। क्योंकि हमें लगता है फार्मेसी में मिल रही है, सेफ होगी, डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की है, सही होगी, लाइसेंस्ड फार्मासिस्ट दे रहा है, ट्रस्ट कर सकते हैं। लेकिन रियलिटी मार्केट में सब स्टैंडर्ड और इवन नकली दवाइयां तक मिल जाती है और कॉमन पब्लिक को इसकी पहचान करने का कोई तरीका नहीं पता। जन विश्वास बिल ने पेनल्टीज और भी कम कर दी, लेकिन उससे पहले भी पेनल्टीज इतनी कम थी कि कोई रियल डिटरेंट नहीं थी। सोचिए, एक कंपनी जो करोड़ों में प्रॉफिट कमा रही है, उसके लिए कुछ लाख का जुर्माना क्या मायने रखता है? बिल्कुल नहीं। वो तो इसे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस की तरह ट्रीट करती है। और जब जेल का थ्रेट मिनिमल है या है ही नहीं, तो कंपनीज को डर किस बात का? और आखिर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी चलता है यार मेंटालिटी। ये एटीट्यूड सिर्फ पब्लिक में नहीं, सिस्टम के अंदर भी है। परेशानियां तो बहुत सारी है, लेकिन क्या कुछ किया जा सकता है? हाँ बिल्कुल, लेकिन उसके लिए चाहिए पॉलिटिकल विल, सिस्टमैटिक रिफॉर्म्स, पब्लिक अवेयरनेस, स्ट्रिक्ट एनफोर्समेंट और सबसे जरूरी हमारी पार्टिसिपेशन। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, हम अपने लेवल पर क्या कर सकते हैं? अगली बार फार्मेसी पर जाएं तो सब सही से चेक करें। दवा की एक्सपायरी डेट, मैन्युफैक्चरिंग डेट, बैच नंबर, कंपनी का नाम वगैरह वगैरह। हमेशा बिल लें और सेव करें। अगर कीमत यूजुअल से बहुत कम है तो सतर्क हो जाए। डॉक्टर से सवाल पूछे। हमारे कल्चर में डॉक्टर को भगवान मान लेते हैं, लेकिन सवाल पूछना आपका हक है। पूछे कि ये दवा क्यों दे रहे हैं, साइड इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं, कितने दिन लेनी है, कोई ऑल्टरनेटिव है, किस कंपनी की लूं और क्यों लूं। और अगर डॉक्टर किसी खास ब्रांड को बहुत ज्यादा रेकमेंड कर रहा है तो थोड़ा सावधान रहे। और ये आदत तो तुरंत बंद कर दे कि दोस्त ने बताया तो ले ली, पड़ोसी आंटी ने कहा असरदार है, इंटरनेट पर पढ़ा था, पिछली बार असर किया था, वगैरह वगैरह। दुनिया भर में सैकड़ों मासूम बच्चे गलत दवाई की वजह से मारे गए। क्यों? क्योंकि कुछ कंपनीज ने प्रॉफिट के लिए सेफ्टी को कॉम्प्रोमाइज किया।
क्योंकि रेगुलेटरी सिस्टम वीक था, क्योंकि पेनल्टीज इतनी कम थी कि कोई डर नहीं था, क्योंकि करप्शन इतना गहरा था कि अकाउंटेबिलिटी नहीं थी, और सबसे बड़ा कारण क्योंकि हम चुप रहे। अब हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। ऑप्शन 1, इस वीडियो को देखा, थोड़ा दुख हुआ, कमेंट्स में वेरी सैड लिखा और भूल गए, लाइफ में आगे बढ़ गए। ऑप्शन 2, इस ट्रेजेडी से सीखे, अवेयर बने, विजिलेंट बने, अपनी और अपनों की सेफ्टी को प्रायोरिटी दे, अवेयरनेस फैलाएं, सिस्टम को अकाउंटेबल होल्ड करें। कल फिर से ऐसी ट्रेजेडी हो सकती है, किसी और देश में, किसी और शहर में, किसी और फैमिली के साथ, या फिर आपकी अपनी फैमिली के साथ। क्योंकि जब तक सिस्टम नहीं बदलेगा, जब तक हम अवेयर नहीं होंगे, जब तक हम अपनी जिम्मेदारी नहीं उठाएंगे, ये ट्रेजेडीज होती रहेंगी। उन बच्चों को याद करिए, उनके नाम हमें नहीं पता, उनकी तस्वीरें हमने नहीं देखी, लेकिन वो रियल थे, उनके पेरेंट्स रियल थे, उनका दर्द रियल था, और ये दर्द आप हम तक कभी भी पहुंच बना सकता है। और अमृत तो किसी के भी बच्चे ने नहीं पिया हुआ।